हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। होप यू गाइज आर सेफ एंड साउंड एट योर होम। आज हम आपके लिए लेके आए हैं इंदौरी पोहा बनाने की विधि। और हमारा दावा है कि ऐसी रेसिपी आपने बहुत रेयरली वीडियोस में या कहीं भी देखी होगी, क्योंकि सबसे सही तरीका इंदौरी पोहा बनाने का यही है। तो आइए शुरू करते हैं इंदौरी पोहा बनाने का रेसिपी। तो दोस्तों, हमने यहाँ पे लगभग 3 कप पोहे लिए हुए हैं और इन पोहों को हम प्रॉपरली पानी से धोएंगे। और यहाँ पे आप देखेंगे कि हमने छेद वाली छलनी ली हुई है, जिससे कि पानी धुल के ऑटोमेटिकली बाहर निकल जाएगा। हमको पोहे पानी में गलाना नहीं है, पानी में बहुत देर तक रखना नहीं है। ध्यान रखें, हम यहाँ पोहों को केवल धो रहे हैं। तो हम पोहों को धोएंगे। दोस्तों, हमको बस इतना ध्यान रखना है पोहे हमारे पूरा पानी एब्जॉर्ब करें और पूरा पानी निकल जाए। हमको पानी में उनको गलाना नहीं है। पोहे थोड़े गीले रहेंगे तो भी चलेगा, लेकिन वो पानी में गले नहीं रहना है। तो दोस्तों, यहाँ पे देखेंगे आप, हमने पोहों को धो लिया है। अब थोड़ी देर के लिए हम इन पोहों को ऐसे ही छोड़ देंगे, लगभग 5 मिनट के लिए। उसके बाद हम आगे की विधि कंटिन्यू करेंगे। तो दोस्तों, लगभग 5 मिनट हो चुके हैं और अब हम पोहों को कुछ इंग्रेडिएंट्स मिला के तैयार करेंगे। तो इन इंग्रेडिएंट्स में हमारे पास है 1 चम्मच हल्दी, 1 चम्मच नमक। ये आप स्वादानुसार एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ पे हमने लगभग 2 चम्मच शक्कर ली हुई है। आप अगर स्वीट टूथ हैं या आप ज़्यादा शक्कर के शौकीन हैं, थोड़े मीठे पोहे खाना चाहते हैं, तो आप शुगर ऐड कर सकते हैं। और लेकिन रिकमेंडेड है कि आप उतनी ही मात्रा में शुगर लें जो यहाँ पे बताई गई है। और उसके बाद हमने यहाँ आधे नींबू का रस लिया हुआ है। अब हम जो हमने पोहे धोए थे उसमें शुगर ऐड करेंगे। ये शक्कर पोहों में डाल के हमको प्रॉपरली मिलाना है। तो 1 चम्मच की मदद से हम यहाँ पे इसको मिलाएंगे। अब शक्कर के बाद हमने नमक यहाँ पे लगभग 1 चम्मच लेना है और उसको अच्छी तरह से मिला लेना है। आप स्वादानुसार नमक को कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। फिर दोस्तों, यहाँ पे हमने हल्दी ली हुई है, लगभग 1 चम्मच हल्दी है। हम इसको अच्छी तरह से पोहों में मिला देंगे। तो दोस्तों, हमने हल्दी अच्छी तरह से मिक्स कर ली है। अब हम ये पोहों में नींबू का रस मिलाएंगे। और नींबू का रस मिलाने के बाद हम इन पोहों को लगभग 5 से 7 मिनट के लिए ऐसा ही छोड़ देंगे। दोस्तों, जब तक हमने ये पोहों को 5 से 7 मिनट के लिए छोड़ना है, आइए हम जब तक स्टीम की तैयारी करते हैं, क्योंकि ये पोहों को हम फ्राई नहीं करने वाले हैं, इनको हम स्टीम में पकाने वाले हैं। तो दोस्तों, यहाँ हमने एक राइस कुकर लिया है, उसमें हमने पानी लिया है और हाई फ्लेम पे ये पानी बॉईल करने के लिए हमने रख दिया है। और इसको हम ढक देंगे ताकि हमारा पानी जल्दी से बॉईल हो जाए। तो दोस्तों, लगभग 5 से 7 मिनट हो गए हैं और हमारे पोहों में हमने हल्दी वगैरह जो मिलाई थी, जो पानी है वो भी पूरी तरह से निकल गया होगा। और आप देखें, ये पोहे हमारे पूरी तरह से खिले हुए हैं, कहीं भी लम्प्स नहीं बन रहे हैं और कहीं भी इसमें मसाला ज़्यादा कम कहीं भी नहीं है। हल्दी राइट सेम कलर है, सिमेट्रिक कलर है। अब हम इन पोहों को इसी जाली के साथ स्टीम वाले कुकर में रख देंगे ताकि ये स्टीम में पकने लगें। तो यहाँ पे हमारा पानी बॉईल होने लगा है। अब हम इसमें अपना पोहा स्टीम होने के लिए रख देंगे। तो दोस्तों, यहाँ हमने पोहे को स्टीम होने के लिए रख दिया है और ऊपर से उसको ढक दिया है। अब हम लगभग 10 से 12 मिनट ये पोहों को
स्टीम में पकने देंगे और उसके बाद चेक करेंगे। जब तक हमारे पोहे बन रहे हैं, आइए हम बाकी के सामान की तैयारी करते हैं। तो दोस्तों, पोहों में सीजनिंग करने के लिए या अलग से एडिशनल फ्लेवर आने के लिए हमने यहाँ पे मूंगफली या सींगदाने को फ्राई करेंगे। इसके लिए हमने एक कढ़ाई में तेल लिया है और मीडियम फ्लेम में हम इस तेल को गर्म कर रहे हैं। जैसे ही तेल गर्म होता है, हम इसमें सींगदाने फ्राई करेंगे। हमारा तेल गर्म हो चुका है और हमने इसमें मूंगफलियाँ फ्राई करने के लिए डाल दी हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं, हमने सींगदाने को तल लिया है और ये प्रॉपरली फ्राई हो चुके हैं। अब हम इनको साइड में रखेंगे और पोहे में डालने के लिए तड़के की तैयारी करेंगे। तो दोस्तों, यहाँ पे हमारे पोहे स्टीम में पक गए हैं। ये देखिए, आप एकदम खिले खिले पोहे निकल के आए हैं। अभी आपको ये एकदम सिंपल पोहे लग रहे होंगे। अभी जैसे ही हम इसकी सीजनिंग करेंगे, इसमें हम टॉपिंग्स डालेंगे, ये आपको एकदम बाजार जैसे पोहे दिखेंगे, इंदौरी पोहे जैसे आपको चाहिए। तो आइए अब हम तड़के की तैयारी करते हैं, और ताकि इस पोहे में हम दूसरे इंग्रेडिएंट्स मिक्स करके सर्व कर सकें। चलिए तो हम बनाते हैं तड़का। यहाँ पे हमने तेल लिया है और इसको हम तड़के के लिए गरम करेंगे। और हमने यहाँ गरम करने रखा है और मैं यहाँ चेक कर रहा हूँ, तो ये तेल लगभग हो चुका है, मेरे को हीट फील हो रहा है। तो आइए अब हम इसमें मस्टर्ड सीड्स या राई डालते हैं। तो हम राई को चटकने तक भूनेंगे। तो दोस्तों, आप यहाँ पे अगर सुन पा रहे होंगे तो राई में चटकने की आवाज़ आ रही है। आपको थोड़ा केयरफुल रहना होगा, क्योंकि राई चटकेगी तो आपकी बॉडी पे भी आ सकती है। अब हम इसमें सौंफ और जीरा मिक्स करेंगे और उनको भी साथ में फ्राई करेंगे। तो साथ में हम इसको चलाते जाएंगे। अब हम इसमें हींग ऐड करेंगे। हमने यहाँ पे कड़ी पत्ता ऐड करेंगे और साथ में हरी मिर्च ऐड करेंगे। तो दोस्तों, ये हमारा तड़का तैयार है। अब हम इसको पोहे में मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे हमने तड़के को मिला लिया है और धीरे धीरे हम इसको मिक्स करते जाएंगे। आप देख रहे हैं हमारे पोहे गर्म हैं और इसमें से अभी भी स्टीम निकल के आ रही है। और हमको तड़के को प्रॉपरली इवनली सारे पोहे में मिक्स करना है। आपका तड़का एक जगह लम्स बन के नहीं रहना चाहिए। प्रॉपरली आपको इसको मिक्स कर लेना है। यहाँ पे हमने तड़के को प्रॉपरली मिक्स कर लिया है। तो दोस्तों, यहाँ हमने एक प्लेट में पोहे को सर्व कर लिया है। अब हम इसमें मूंगफली सींगदाना मिक्स करेंगे। उसके बाद हम इसमें कच्चा प्याज जो हमने काट के रखा हुआ था वो ऊपर से डालेंगे, और इसमें हम डालेंगे हरी पत्ती धनिया। और इस पे आप चाहिए तो चाट मसाला भी डाल सकते हैं, और नमक भी अगर थोड़ा कम लग रहा है तो स्वाद अनुसार एडजस्ट कर सकते हैं। अगर आप सेब के शौकीन हैं तो आप इसमें ऊपर से सेब भी डाल सकते हैं। और ये आपका पोहा बनके तैयार है। अब आप इस पोहे को टेस्ट करेंगे तो मेरा दावा है कि आप बहुत ही अच्छे से एंजॉय करेंगे। साथ में हमने यहाँ पे एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स और रखा था, जो कि फ्राइड आलू है। राइट, बहुत सारे लोग आलू नहीं डालते हैं पोहे में, लेकिन यहाँ पे हमने कुछ आलू फ्राई करके रखे थे जो कि मेरे बच्चों को बहुत पसंद है। तो यहाँ पे हम वो फ्राइड आलू भी थोड़ा सा चाट मसाला और दूसरा गरम मसाला मिक्स करके हमने यहाँ बना के रखा हुआ है, वो यहाँ पे हम इसमें मिक्स करेंगे। तो दोस्तों देखिए, ये हमने आलू भी यहाँ पे ऐड किए हैं। ये पोहा एकदम टेस्टी और बहुत ही डिलीशियस है। आप अपने घर पे ये रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और फिर आप अपना फीडबैक हमें दें
कि आपको ये पोहा कैसा लगा। थैंक यू फ्रेंड्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। प्लीज़ डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब एंड लाइक अवर चैनल। थैंक यू फॉर योर टाइम फ्रेंड्स। गुड बाय, हैव ए नाइस डे, बाय।